सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इसका फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। बॉडी एकदम रिलैक्स हो जाएंगे आप। एक्शन रिलैक्स, नेक खोल कर रिलैक्स, दैट्स इट, नेक खोल कर रिलैक्स, टेक अ ब्रेथ, हरामी हो। ब्रेथ आउट, Oh, ओके, oh my God. शाबाश बेटा। स्टे हियर एंड lean back, ओके, Okay. स्टे हियर एंड lean back, डोंट गो बैक, पीछे नहीं आना है, वहीं खड़े रहना है। सांस लेंगे, छोड़ेंगे। Oh God. ये कैसा था? तो चलिए शुरू करते हैं। आज से इंजीनियरिंग की पढ़ाई करना बंद। यह वाली नौकरी करने दो ना पापा, पैसा कम कमाऊंगा पर खुश रहूंगा। बात तो सही है। मैं फालतू में इंजीनियरिंग किया यार। इस जॉब के लिए कौन सी पढ़ाई करनी पड़ती है, मुझे करनी है। सर जॉब पर रख लो, सैलरी में खुद दूंगा।